तुमने अपनी गाड़ी से 25 लोगों को एक साथ मार दिया, क्यों? साले का खोपड़ी तोड़ साले। सर गाड़ी थोड़ा तेज थी और गाड़ी का ब्रेक भी फेल हो गया था। फिर दूसरी तरफ 2 लोग जा रहा था और साइड में बाराती जा रहा था, तो मैं गाड़ी किधर घुसाता? जाहिर सी बात है 2 लोगों की तरफ, तब नुकसान कम होता ना। मैंने भी वही सोचा था सर, लेकिन वो 2 लोग जाके बाराती में घुस गया। ओ भोसड़ी के